ऋतु परिवर्तन जोगु घरे घरे थंडा काश जर रोगी कौन आपण भी थंडा काश जर रे पीड़ित कि घरे जनक ठारू अन्य जनकु जर डेउछि कि केमिति भल हेबो ए भाइराल जर जर समय जीवनशैली और डाएट अधिक दिन धरी थंडा काश जर लागी रहिले करिवे कोन केउ मेडिसिन खाइबे केतेबेले डाक्टर को परामर्श करिवे एथिरु बर्तिबा पई कोन करिवे घरोई उपाय परामर्श देबे वरिष्ठ स्वास्थ्य विशेषज्ञ प्रोफेसर डाक्टर श्रीकांत कुमार धर जानिबा पई देखंतु एथरर प्रेस्क्रिप्शन घरे समस्तंकु थंडा काश जर कि 9 अगस्त रविवार अपराह्न 3:25 रे।